हेलो माय डियर स्टूडेंट, आई एम योर साइंस टीचर एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट योर नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 7, सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस। एवरी स्ट्रक्चर, वेदर इट इज़ लार्ज इनफ लाइक बिल्डिंग और स्मॉल लाइक अ बुक, इज मेड अप ऑफ स्मॉलर यूनिट्स। बिल्डिंग्स आर कंस्ट्रक्टेड बाय अरेंजिंग ब्रिक्स, वाइल बुक इज मेड बाय अरेंजिंग पेपर्स। इन फैक्ट एवरी काइंड ऑफ मैटर इज मेड अप ऑफ स्मॉलर यूनिट्स कॉल्ड मॉलिक्यूल्स। The things we discussed about are non-living, but are the living things also made up of smaller units? Yes, all the living things are made up of smaller units called cells. Let us discuss about cell and how it was discovered. Discovery of the cell. The credit of discovery of cell goes to an English scientist, Robert Hooke, 1635 to 1703. He discovered cell in the year 1665. He observed a very thin slice of cork under his self-made crude microscope. This cork was obtained from the bark of cork tree. He was amazed to see that the slice of cork was made up of large number of tiny box like compartments. Like a honeycomb. He termed this compartment as cells. That time he did not even realize that he had discovered the basic structural unit of the living matter. What Hooke saw under his microscope were dead plant cell. In fact, he saw only boundaries of the cell walls. The internal structure of living cells could be studied only after more powerful microscope came into existence. The cell. After Robert Hooke, many other biologists start observing structures of plant and animals. It was then established that all plants and animals are made up of cells. Therefore, cell can be defined as the structure and functional unit of life. It means kosika, sajiyon ke, sharir ki, rachnatmak aur kriyatmak ikai hai. Means kosika, sajiyon ke, sharir ki, wa choti si choti, रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है, ठीक है, जिसे हम जीवन कहते हैं, यानी इसमें वे सभी क्रियाएं होती हैं जिसे हम जीवन कहते हैं। एज अ बिल्डिंग इज मेड अप बाई अरेंजिंग ब्रिक्स इन अ सुटेबल मैनर, इन द सेम वे द बॉडी ऑफ अ मल्टी सेलुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म इज मेड अप ऑफ सेल्स। द ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल इज कॉल्ड अ टिश्यू। Similar tissue group together to a form of a organ. Many organ group together to provide shape a living organism. Thus, the cell is building block or the structural unit of the living body. It means, जैसे एक building बनाने के लिए, एक building बनाने के लिए brick को एक suitable manner में उसको arrange करना पड़ता है, ठीक उसी प्रकार शरीर को यानी कि बॉडी को एक ग्रुप में एक एक जैसे एक सुटेबल मैनर में किसी बिल्डिंग को बनाने के लिए लगता है, वैसे ही शरीर के ढांचे को बनाने के लिए भी एक मैनर होता है, ठीक है। जैसे ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल इज कॉल्ड टिश्यू एंड टिश्यू ग्रुप टुगेदर फॉर्म ऑफ अ ऑर्गन एंड ऑर्गन ग्रुप टुगेदर प्रोवाइड शेप एंड लिविंग ऑर्गेनिज्म। ओके, all the life processes like respiration, digestion, etc. are carried out in each and every cell of a living organism. In fact, it is the cell that carries out all the functions in all the living organism. Therefore, the cell is called a functional unit of life. सेल थियरी।
1838 अ जर्मन साइंटिस्ट नेम्ड मैथियस जैकोब स्काइडेन स्टेट दैट ऑल द प्लांट मटेरियल आर मेड अप ऑफ सेल. इन 1939 अनदर साइंटिस्ट थियोडोर स्वान आफ्टर एक्सपेरिमेंटिंग ऑन वेरियस एनिमल पार्ट्स केम टू द कंक्लूजन दैट ऑल द लिविंग पार्ट आर मेड अप ऑफ अ सेल. देन अराउंड 1855 Rudolph Virchow discovered that new living cell arise from pre-existing cell. Thus, the discovery of Sladen, Swan and Virchow led to the foundation of the cell theory. According to the cell theory, all living organisms are composed of cell. They may be made up of one cell or more than one cell. Second, the cell is the basic structural and functional unit of living beings. All cells arise from pre-existing cell by division. Unicellular and multicellular organism. What is unicellular and multicellular organism? Different kind of organism have different cellular structure on the basis of which they can be grouped as follow. Unicellular organism. Organism which are composed of only one cell are called unicellular organism. Amoeba, paramecium, euglena and yeast are the example of unicellular organism. In these organisms, all the life process like respiration, digestion, growth, reproduction, etc. are carried out in a single cell. ठीक है, जिसमें single cell पाया जाता है उन्हें unicellular organism कहते हैं. जिस organism में single cell पाया जाता है उसे unicellular organism कहते हैं. ठीक है, multicellular organism. Organism which are composed of more than one cell are called multicellular organism. Most of the plant are animal are multicellular organism. In this organism, similar type of cell group together and become specialized to perform particular function. These are called tissues. ठीक है, तो जिसमें एक से ज़्यादा cell पाए जाए उन्हें multicellular कहा जाता है. Shape of the cell. Cells may be of different shape. They may be round, oval, cuboidal, cylindrical, spindle or irregular shaped. The shape of a cell varies according to the type of function it performs. For example, amoeba does not have any specific shape. Its shape keeps changing as it moves or fits. When it moves or fits, projection of varying length called pseudopodia protrude of out of its body. Thus, the structure and shape of a cell depend upon the specific function it carried out within an organism. Let us discuss various shape of cells with the help of some examples. The bicocapped shape of red blood cell allows them to travel through very narrow blood vessels. Second, the spindle shape of muscles cells allow them to contract and expand, making the muscles move. The flat shape of the outer layer of skin cell help them cover the larger area. The long branched and thread like nerve cell receive and transfer messages. The sperm cell has long flagellum that help to it make it way to the egg cells. Size of the cells.
यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन रेड ब्लड सेल्स, मसल सेल्स, नर्व सेल्स एंड स्पर्म सेल्स यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन. साइज ऑफ द सेल, मोस्ट ऑफ द सेल आर वेरी स्मॉल एंड आर नॉट विजिबल टू एनॉइडेड आइज. टू सी दिस सेल्स माइक्रोस्कोप आर यूज्ड. हाउएवर द साइज ऑफ सेल्स हैज़ नो रिलेशन विद द साइज ऑफ बॉडी ऑफ द एनिमल और प्लांट. इट इज़ डिपेंड अपॉन द फंक्शंस परफॉर्म बाई देम. द स्मॉलेस्ट सेल इज़ फाउंड इन माइकोप्लाज्मा. बैक्टीरिया द साइज ऑफ द सेल इज 0.1 माइक्रॉन. द स्मॉलेस्ट सेल इज द ह्यूमन बॉडी इज रेड ब्लड सेल्स. द साइज ऑफ रेड ब्लड सेल इज अबाउट 0.009 mm इन डायमीटर. द लॉन्गेस्ट सेल इज द ह्यूमन बॉडी इज नर्व सेल विच मेजर वन और मोर देन अ मीटर. एन ऑस्ट्रिच एग विथ 170 mm डायमीटर इज द लार्जेस्ट एनिमल सेल. ऑल थॉट द एग ऑफ द हेन इज सिंगल सेल एंड इज बिग इनफ टू बी सीन बाई द अनॉइडेड आई. स्ट्रक्चर ऑफ सेल, ऑल द प्लांट एंड एनिमल सेल हैव थ्री मेन्स पार्ट. सेल मेम्ब्रॉन और सेल वॉल, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस. फर्स्ट सेल मेम्ब्रॉन और सेल वॉल. अ सेल मेम्ब्रॉन ऑल्सो कॉल्ड प्लाज्मा मेम्ब्रॉन इज अ थिन पोरस लेयर. ओके, इज अ थिन पोरस लेयर. इट इनक्लोजेस एंड प्रोटेक्ट द सेल. इट ऑल्सो सेपरेट्स द सेल फ्रॉम अदर सेल. दिस मेम्ब्रॉन इज सेलेक्टिवली परमीएबल विच मीन्स इट अलाउज ओनली सर्टेन मटेरियल्स टू पास थ्रू द सेल वाइल रिस्ट्रिक्टिंग अदर मटेरियल्स. प्लांट सेल हैव एन एडिशनल टॉप एंड रिजिड लेयर कॉल्ड सेल वॉल दैट सराउंड्स द सेल मेम्ब्रॉन. द सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज. इट प्रोवाइड्स शेप एंड रिजिडिटी टू सेल टू प्लांट सेल. अपार्ट फ्रॉम इट इज प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन टू द प्लांट सेल फ्रॉम वेरिएशन इन टेम्परेचर, हाई विंड्स, एटमॉस्फेरिक मॉइस्चराइजर एक्सेट्रा. सेल वॉल इज ऑल्सो फाउंड इन फंजाई एंड बैक्टीरिया. इट इज द सेल वॉल दैट इनेबल्स द स्टेम ऑफ अ प्लांट टू स्टैंड इरेक्ट. साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म इज द फ्लूइड दैट फिल्स अ सेल. इट इज अ जेली लाइक सब्सटेंसेस प्रेजेंट बिटवीन द सेल मेम्ब्रॉन एंड द न्यूक्लियस. इट इज फॉर्म ऑफ प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स एंड सर्टेन इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस इंक्लूडिंग वाटर. देर आर मैनी स्मॉल स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन साइड द साइटोप्लाज्म विच आर कॉल्ड सेल ऑर्गेनल्स. दीज इंक्लूड द राइबोसोम्स, माइक्रोकांडिया, प्लास्टिड एक्सेट्रा. न्यूक्लियस, इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ द सेल. इट इज जनरली स्फेरिकल इन शेप एंड इज लोकेटेड इन द सेंटर ऑफ द सेल. इट इज अ डेंस बॉडी विच कंट्रोल्स ऑल द एक्टिविटीज ऑफ द सेल. न्यूक्लियस इज मेड अप ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रॉन, न्यूक्लियोलस एंड क्रोमोसोम्स. न्यूक्लियर मेम्ब्रॉन इज सेपरेट्स न्यूक्लियस फ्रॉम साइटोप्लाज्म. इट इज अ परमीएबली मेम्ब्रॉन, देयरफॉर अलाउ मूवमेंट ऑफ सेलेक्टिव मटेरियल्स बिटवीन द साइटोप्लाज्म एंड द न्यूक्लियस. न्यूक्लियोप्लाज्म इज अ जेली लाइक फ्लूइड सिमिलर टू साइटोप्लाज्म बट डेंसर दैन इट. न्यूक्लियोप्लाज्म कंटेन अ स्मॉलर बॉडी कॉल्ड न्यूक्लियोस, न्यूक्लियोलस, विच इज मेड अप ऑफ न्यूक्लियो प्रोटीन. देयर आर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन न्यूक्लियोप्लाज्म. दीज आर कॉल्ड क्रोमोसोम्स. क्रोमोसोम्स प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द इनहेरिटेंस ऑफ
कैरेक्टर फ्रॉम पेरेंट्स टू चाइल्ड. द हेरिडिटरी यूनिट ऑफ क्रोमोसोम्स आर कॉल्ड जीन्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसमिटिंग कैरेक्टर्स फ्रॉम पेरेंट्स टू द ऑफस्प्रिंग. ईच ऑर्गेनिज्म हैज़ अ स्पेसिफिक नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स. फॉर एग्जाम्पल इन ह्यूमन बींग्स 46 क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट.